Hey guys, welcome back to my YouTube channel. I hope you guys doing well. Hi हर्ष. So guys, बहुत दिन के बाद व्लॉग आ रहा है. मेरे एग्ज़ाम चल रहे थे जैसे मैंने आपको लास्ट व्लॉग में बता दिया था. और गाइज ये वीडियो और व्लॉग है वो है एक मेरे बेस्ट फ्रेंड के ऊपर, क्योंकि उसकी जो कार आ रही है और वो कार के लिए हम लोग ने इतना वेट किया गाइज, आपको क्या बताऊँ. लिटरली आज आ रही है, कल आ रही है, आज आ रही है, कल आ रही है, ऐसा कर करके ऑलमोस्ट 1 मंथ पास्ट. और अभी हम लोग फाइनली वो गाड़ी आ रही है. मैं बताऊंगा नहीं आपको कौन सी गाड़ी आ रही है, वो आपने आगे वीडियो में देख लेना. सो हाय. सो गाइज अभी चलते हैं शोरूम की तरफ. और जो अभी हम लोग तीनों ही ये कार में आए और जो बाकी के जो इसके डैड और जो भाई है वो सब लोग अलग कार में आ रहे. तो हम लोग जल्दी आ गए क्योंकि आपको हम शोरूम के और उसकी जो कार आने वाली है उसकी सिनेमैटिक शॉट्स दिखाएंगे. चलो. तो गाइज अभी हम लोग पहुंच गए हैं शोरूम में. और जो रोहित कैसा लग रहा है? बहुत मस्त लग रहा है ना एकदम. तो कौन सी आ गई फाइनली. ये चला अपनी गाड़ी सही. ये नहीं, ये गाड़ी है. ये नहीं है, यही है. ये नहीं है. बड़ी गाड़ी दिख रही है. अपनी गाड़ी तो गाड़ी अपनी गाड़ी नहीं दिखाना ना इतने जल्दी. क्या दिखाना? तेरे भाई. तो गाइस फाइनली उसकी डिलीवरी हो गई और आप लोगों ने देख लिया होगा कि कौन सी गाड़ी है. और वो है किया. और गाइस बहुत अच्छा लग रहा है उसके. हम उसके डैड से बात करेंगे. अंकल कॉन्ग्रेचुलेशन. थैंक यू. कैसा लग रहा है? एकदम बढ़िया. फिर कहाँ पे लेके जा रहे हो हमें अभी पार्टी के लिए? अभी लेके जाएंगे, पहले परसों पूजा करेंगे. अच्छा. फिर वहाँ से थोड़ा घुमा के सबको. ठीक है. सो गाइज अंकल ने जो बोला कि घर पे पूजा करेंगे. सो गाइज ये आज उनका ये नहीं था, जो मुहूर्त होता है वो नहीं था, बट जो गाड़ी की डिलीवरी थी शोरूम की तरफ से वो आज थी. तो इसलिए हम लोग ने आज डिलीवरी ले ली और अभी जाके गाड़ी उसके घर के पार्किंग में खड़ी करेंगे. और देन 24 को आई गेस 24 को कुछ तो मुहूर्त है, तो उस टाइम जो प्रॉपर पूजा होती है वो पूजा होगी. तो गाइस अभी हम लोग ने सब ले लिया है, गाड़ी ले ली है, सब ले गया है. अब रोहित गाड़ी चलाएगा. गाड़ी चला गया. अरे. और फिर अभी हम लोग जा रहे हैं घर की तरफ और गाड़ी निकल गई है. और अभी जैसे मैंने आपको बोला था कि हम जो कंटिन्यू व्लॉग 24 को करेंगे, सो 24 को मिलते हैं।
जैसा मैंने आपको बोला था डिलीवरी जब हम ले रहे थे तब कि 24 को ये वीडियो कंप्लीट होगा। लाइक हम लोग ने 22 को ही डिलीवरी ले ली थी और 22 को उसका जो मुहूर्त था वो नहीं था और 24 को मुहूर्त था। सो 24 को उसकी पूजा हो गई गाड़ी की। एंड देन जैसा आपने देखा कि 24 को पूजा हो गई मॉर्निंग में, जो आपने इसके आगे पहले देख लिया। और मैंने जो ये लास्ट वाला पार्ट है वो लेना ही भूल गया था, तो मैं घर पे आके ले रहा हूँ। सो गाइज आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और वंस अगेन रोहित, कॉन्ग्रेचुलेशन एंड स्टे ट्यून फॉर अपकमिंग वीडियोस। एंड बिफोर going, like, share and subscribe to my YouTube channel. Bye.